हेलो क्या करना एवरीवन, है? आज के दिन हम लोग जो हैं चैलेंज करेंगे। हमारा एक वेपन जो है वो P2020 या कोई भी पिस्टल होगी, लाइक विंगमैन या मोज़म्बिक। ठीक है ना? तो देखते हैं, मिल गई तो ठीक है, नहीं मिली तो चला लेंगे, खैर है, कुछ नहीं होता। लेकिन एक वेपन जो है ऐसा, हम बार्निकल हम लोगों ने रखना है, पिस्टल लाजमी, बेशक कोई भी अच्छा, मिले। मैंने भी। हाँ, हम दोनों तो रखेंगे। 45 भी चलेगा। 45 हाँ, T45। है वो केड़ी गन है? RE45 जो कह रहे आर ई हैं। 45, आर ई वो फोर्टी गन, फाइव वो हाँ। पिस्टल तो नहीं है? पिस्टल है वो? है। टेक पिस्टल्स की कैटेगरी में आता है भाई, फुल ऑटो है लेकिन है तो पिस्टल। हाँ ठीक है। वो तो आर ई पी टू। आर ई 45 P2020 या विंगमैन। मोज़म्बिक भी नहीं आती उसमें। ओके। चलो, मैं तो फिर विंगमैन की तरफ जाऊंगा। विंगमैन की स्किन भी बड़ी जबरदस्त है मेरे पास। मेरे पास तो पेटल पास वाली है। ये अलग बात है कि हेट एक भी नहीं लगती विंगमैन से। यार वो तेरी सोच है, मैंने देखा है कितना ऊपर लेवल है, मुझसे भी नहीं लगती। यार विंगमैन, विंगमैन बहुत वो है, मुश्किल है। उसमें ना ये होता है कि देखो, तुमने ये चीज़ देखी होती है कि जब तुम मारो ना उसको, गन को, ठीक है, तो वो बैक के आता है, फिर उसके बाद उसका हाथ जब वापस आता है ना, तो वहां पे मारो, एग्जैक्ट उस लोकेशन पे। तुम वो ट्राई करके देखना तो तुम्हें नजर आएगा। तुम उससे पहले मारोगे ना तो वो निशाना कहीं और लगेगा। ठीक। अच्छा। और तुम बिल्कुल वो हाथ जब वापस आते हैं तब मारोगे ना, थोड़ा रुक के, तो तब जो है ना वो उस जगह पे लगेगा जैसे वो तुम चाह रहे हो। This is your champion. I honor those who've risen, not those who've fallen. यार वैसे की तो मुझे प्रॉपर रिकॉर्डिंग साथ में कर दी है, मैं बैक पे रिकॉर्डिंग करूंगा इस मैच में, अभी किधर जाना है? रिकॉर्ड करूंगा। किधर जाना है? चलो क्रिप्टो की दादा बता, और कोई स्क्वाड आ रहा नहीं आ रहा? तो भाई ये तो पता होना चाहिए ना। ओए, चलो एक तो मिल गया। ओहो, विंगमैन मुझे मिल गई। हाँ हाँ। मुझे पी ठीक। 2020 भी मिल गया। और ऊपर स्क्वाड है। मैं हाँ हाँ। इसको विंगमैन से गिरो। ओए विंगमैन से मारी शॉट। विंगमैन से ड्रॉप किया मैंने। दूसरा बंदा इनका। Taking a knee. Patching up. हमारे अलावा यहाँ पे एक स्क्वाड है। तुझे पता है ये जो स्क्रीन इसकी लगी हुई है, ये वाली Yeah, two squads nearby. दो स्क्वाड है। अच्छा, ये जो स्क्रीन लगी हुई है ना, इस पे तुझे लिखा आ रहा है ना 1 2, इसका मतलब है इतने स्क्वाड हमारे आसपास। ये बंदे, एक बंदे I see an enemy over Gonna there. need one of these if you're bleeding out. हाँ, They आया। spotted me. I'm taking shots. शीर में गए। ऐसे ऐसे तू जा उसके पास। Opening fire. वो नीचे नीचे नीचे। किधर किधर किधर? ये एक सेकंड। Enemy spotted over there. ये उनको रिवाइव करेगी जाके। मैं भी आ रहा हूँ, फिट मैच आगे नहीं जा I'm सकता। prone. I'm good to go. हैवी एमो, हैवी एमो, हैवी एमो। अरे नहीं, गानी कोई नहीं अच्छी। मेरा P20 तूने उठाई नहीं? बेशरम। क्या? P20 उठाई कि टी नहीं तूने? 2020 मेरे पास आर ई 45 है और अल्टरनेटर है। अच्छा, वो उस तरफ कहीं पे गया है। मैं भी आ रहा हूँ। Patching into my eye in the sky. I'll let you know what I see. अच्छा, ये इधर भी नहीं गया, इधर भी नहीं गया। बंदा है इधर। 조심하자. One squad nearby. ये इधर ऊपर है बंदा। ये गानी नहीं है पास। ये वही है, ये वही है, ये वही है। उसने ड्रोन तोड़ दिया। वो अंदर है बिल्डिंग के, देख के। Hostile over there. या ये ज़ोन, ये ज़ोन। ऐसे ऐसे जा। रुक जा, रुक जा, रुक जा, ऐसे नहीं। बैक पे मैं आ रहा हूँ तेरे बैकअप पे।
चल जा गो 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 गो। मैं विंगमैन चलाऊंगा। मैं इधर ऊपर से जा रहा हूँ, तू नीचे से जा, इसके अंदर से जा। ठीक। इधर कहीं नहीं है। भागे यहाँ से। मैं इसकी दूँ हमीना। हम लोग यहीं पागलों की तरह से पीछे आ गए। हम वहाँ पे है इधर ही कहीं पे, इधर ही कहीं पे, इधर ही कहीं पे। ओए इधर एक और भी विंगमैन पड़ी हुई है, अगर चाहिए तो। One squad in the area. We have the drop. मैं 45 के साथ चल रहा हूँ। हाँ ठीक हो गया। ये यहाँ पे है, ये वही बंदा है। बहुत दूर है यार। हाँ उसके पीछे अपनी भागना चाहिए, और भी पीछे भी फाइट हो रही है, सैंडविच हो जाएंगे। बस मुझे ये है कि वो रिवाइव ना करें उनको स्पॉन में। उसने वो लिया था उनका। मेरे सामने तो नहीं लिया था, लेकिन मुझे शक हो रहा है। वो पता नहीं क्यों मुझे ब्लड लस चली है मुझे मारने का। Switching the drone view. है वो इस जगह पे अभी। उससे ना अगले भी उसका पता चला था। हाँ वो तो मुझे पता है। हम अच्छे तरीके से लूट कर सकते थे उधर, अगर मुझे मार दिया। एक स्क्वाड है। We have the drop. ये जगह लूटेड है। Energy ammo here. एनर्जी One squad in the है area. पीछे। We have the drop. मैं देखता हूँ ये है किधर से। Heavy ammo here. ये है। Shield cell here. अच्छा ये लोग यहाँ पे कहीं पे। ओ भैंस की तुम, पूरा स्क्वाड मेरे ऊपर है। मेरे डेथ बॉक्स का पूरा स्क्वाड। What the hell यार। अरे एमओ ही इतना कम है। फक। आर्मर बहुत है। किधर है बे? तुम लोग फ्लैंक करो, फ्लैंक देम फ्रॉम राइट इफ यू गाइस कैन। एक डाउन है। फक। अबे यार ये Hey guys, like, subscribe and hit that notification button, and I will see you guys in the next video. Ciao.